मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं आप वेलकम टू माय चैनल अगेन। मैं आज आपको चिलिका की जलराशि ऑन द ट्रेन, फ्रॉम द ट्रेन आई एम शोइंग यू, जस्ट कैन सी दिस इज द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ चिलिका and while I am traveling on this train from this side, one thing is being recalled by me and all of audience, those who have listened that poem, that is Roho Roho Ajre Baspiya Sokoto Kene Jamochu। ये गोविंद दास की लिखा है, जो कि जब वो ये ट्रेन पे जाते थे तभी ये लिखते थे। ये वो नज़ारा है, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ट्रेन के अंदर देखिए, और ट्रेन की दरवाजे से दिखा रहा हूँ आप लोगों को। देखिए ये है नज़ारा, वो नज़ारा है जिसे देखने के लिए आंखें तरस जाता है। एक्चुअली मैं जब बरहमपुर में जॉब किया करता था द ईयर 2007, in that time I was traveling from Barampur to Bhubaneswar in each and every once or twice a month. In that time I was enjoying that scenery, but now it is after a lots of many years ago, perhaps after 15 years I am got the chance to enjoy this scenery again. I am very happy, I am very blessed to see this kind of scenery. देखिए ये चिलिका की जलराशि है, जिसको आपको दिखा रहा हूँ। कभी भी ट्रेन में जाइए तो ये नज़ारा ज़रूर देखिए, ज़रूर मज़ा लीजिए इसका, और ज़रूर मज़ा लीजिए इसका। देखिए मैं अभी ट्रेन पे हूँ, और ये देखिए ट्रेन से खड़ा होने के बाद ये है वो नज़ारा जो कि आप देख सकते हैं। ये है ट्रेन से जाने पर मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये चिलिका का वो नज़ारा है, जिसे देखने के बाद, एक बार देखने के बाद आपको बार बार देखने को मन करेगा। ये देखिए और एक ट्रेन आ रहा है, देखिए नज़ारा देखिए, वहाँ पर एक ट्रेन आ रहा है। ओके, ट्रेन जाते ही जाने के बाद ही फिर चिलिका का वो नज़ारा रहेगा। देखिए वही नज़ारा आप अभी देख रहे हैं। चिलिका का ये सीनरी आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए, लाइक कीजिए मेरे चैनल को। थैंक यू। दूसरा कुछ वीडियो के साथ फिर आऊँगा, मज़ेदार वीडियो के साथ। थैंक यू।